हाय गाइस, मैं डॉक्टर लक्षिता सिंह। मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। मैं आज आपको एक मेडिसिन डेक्सामेथासोन इंजेक्शन के बारे में बताएं जो 8 मिलीग्राम है, 2 ml के फॉर्म में आता है। जो ये इसमें डेक्सामेथासोन 4 mg है। ये डेक्सामेथासोन जो इंजेक्शन है वो ड्राई कफ, स्पेशली जिनको सांस की दिक्कत हो जाए, एस्थमेटिक पेशेंट होता है और जिनको ड्राई कफ मतलब कि सूखी खांसी आती है, उनके ये यूज़ किया जाता है। और स्किन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो उसमें भी यूज़ किया जाता है। तो ये जो डेक्सामेथासोन इंजेक्शन है 8 ml की 2 ml की सिरिंज में 8 मिलीग्राम है, सिरिंज में भर के IM और IV लगाया जाता है। तो इससे क्या होता है कि गाइस ये सांस की प्रॉब्लम और ड्राई कफ की प्रॉब्लम को रोकने का काम करता है। इंस्टेंट रिलीफ मिलता है, विद इन सेकेंड इसमें रिलीफ हो जाता है डेक्सामेथासोन इंजेक्शन। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय चैनल। प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।